No, aniline. What is aniline? Actually a nitrogen containing compound. It is also known as aniline, aminobenzene or benzenamine. What is aniline? We know. NH2. This is aniline. Okay. We can write like this also. C6H5. NH2. Okay. In all chapter, actually what we study. First we do preparation, then reaction, then identification. And then the basic property, acidic property, whatever. First we will do preparation. Okay. Preparation first. Lab method. Laboratory or lab method. Lab method of preparation of aniline. Obviously, we are studying preparation. Aniline is also known as aminobenzene or benzenamine. Okay, we already know how to prepare in lab. We have done this, but we don't know ki ye lab ka tha ki nahi. Yaad hai? Nitrobenzene. We have done in nitro containing compound also. 6H. Just abhi thode der pehle hum log kiye hain. SN plus HCl or Fe plus HCl. ठीक है. ये क्या बनेगा? ये दो oxygen, 4 hydrogen लेके क्या बनाएगा? Water. NH2 plus 2H2. This is the lab preparation. आप बोलेगा और लिखना हो? कुछ नहीं. Simple. कभी भी कोई पूछेंगे nitrobenzene react with aniline and it forms nitrobenzene react with SN plus HCl and it forms aniline and the reaction, ठीक है, and the reaction is lab method, okay? Hello. Number 2. Okay. Ye lab method proper English mein likh lijiyega. Aur kya hai hum logo ka? There are more process. Industrial preparation. Dekhiye aapse koi ye nahi bolega show the industrial method or industrial preparation. They will just ask that what compound will form from nitrobenzene if you do the reduction of nitrobenzene. We know this thing. Theek hai? Industrial preparation. Kya hai? It has been divided into two steps. Step 5. NH2 plus HCl. Yaad hai? Hum log pehle bhi kiye the purification mein. NH3 plus Cl minus. Kya naam hai compound ka? Aniline hydrogen chloride. As simple as that. Aniline hydrogen chloride or hydrochloride. Now in step 2, this is the industrial method. NH3 plus Cl minus sodium carbonate will give aniline plus 2NaCl plus H2O plus CO2. Is it okay? This is the lab. In simple English word, we can write that aniline is treated with aniline hydrogen chloride, then this thing is formed. Actually, what is this? How can we industrial, actually industry prepared? We take the impure. So, ye kya hai jo last time hum bataye usi cheez mein hai. Impure aniline to pure aniline. Yaad hai? Clear hai? Same fundamental ko hum log follow kar rahe hai. Tabhi tak to sab hum log purana hi cheez pad rahe hai. Dekhi abhi aur bhi purana cheez padhenge. Okay? Kya hai aur? Third reaction,
from chlorobenzene, and process is known as Dawes process. Remember, we have done in chlorobenzene aryl halide, and process is known as Dawes process. Ab chahe to English mein bhi likh sakte, aniline when react with this, this form this, hai na? Simple, aap likh lijiyega. Chlorobenzene 2NH3 Cu2O 470K high pressure. Okay, simple. English में लिख लीजिएगा. Chlorobenzene to aniline. Already we have done in chlorobenzene section. Now from phenol, we have done this in phenol section. Again we are repeating. Phenol. NH3 anhydrous zinc chloride at a temperature of 300 degree centigrade, or you can write 573 Kelvin. Kya hoga? Yahan se OH, yahan se H out hoke kya ban jayega? NH2. Is it okay? More. Sab all we know. Hofmann's degradation. We have already done the balanced and everything. Remember, balance वगैरह कर लीजिएगा. हम सब बता चुके हैं पहले. CONH2, benzamide. If we treat with Br2 plus KOH, we know this is Hofmann degradation. CO will be removed. And we get NH2 aniline. Is it okay? Clear? More preparation from benzene. ये हम लिख देते हैं आप लोगों के लिए. ये हो जाएगा. Benzene when react with NH2OH, याद है aldehyde ketone में use करते थे NH2G. Compound name is hydroxylamine. In presence of anhydrous AlCl3, ठीक है, कोई भी Lewis acid ले लीजिए. Heat क्या होगा? Where is it? ठीक है, थोड़ा समझा रहे हैं ये. यहाँ से H और यहाँ से क्या out होगा? OH. यहां से H, यहां से क्या आउट होगा? OH. NH2 plus H2. ठीक है, hydroxylamine if react with anhydrous AlCl3. So we can prepare aniline from benzene also directly. ठीक है, याद है, क्लियर है. ये छह रिएक्शन हम लोग को, सॉरी प्रिपरेशन हम लोगों को याद रखना है. ठीक है, सभी तो मालूम है, सिर्फ एक नया क्या सीख रहे हैं, बेंजीन. Is it okay? No. Next. Now reactions. Reactions में सबसे पहले क्या है हम लोग? वही देखिएगा, same चीज़ हम लोगों का repeat होगा. आप चाहें तो फिर से कर सकते हैं. Number one, alkylation. ठीक है. In alkylation, what we will do? NH2, CH3, I, याद है, बिल्कुल बेंजीन के तरह है, नॉर्मल अमाइन के तरह है. क्या लग जाएगा? Already we have done this thing.
NaCH3+HI and methyl aniline. फिर से एन मिथाइल एनिलीन के साथ आप फिर से दे सकते हैं ये. प्लस CH3I. प्लस HCl. N, N. डाइमिथाइल एनिलीन. क्लियर है? ठीक है, फिर देखिए N, N डाइमिथाइल एनिलीन. कैन वी राइट लाइक दिस? यस. ठीक है ना? प्लस CH3I. क्या बनेगा? सॉल्ट बनेगा. दिस इज माइनस, दिस इज प्लस, यहां पर ये अटैच होगा. देखिए सब प्रीवियस है, एवरीथिंग आई एम रिपीटिंग. एन सी एस थ्री होल थ्राइस प्लस आई माइनस ट्राई मिथाइल फिनाइल अमोनियम आयोडाइड. देखिए एल्काइलेशन सिमिलर वे में चल रहा है, बिल्कुल अमाइन का एकदम सिमिलर है, क्योंकि एनिलीन इज ऑल्सो अ टाइप ऑफ अमाइन. एनिलीन एक्चुअली में क्या है? प्राइमरी अमाइन. दिस क्या है? एन मिथाइल अमाइन क्या है? सेकेंडरी अमाइन. एन कॉमाइन डाई मिथाइल अमाइन क्या है? टर्शरी अमाइन. हम लोग के सिलेबस में सिर्फ प्राइमरी अमाइन एरोमेटिक में, दैट इज एनिलीन. इज इट ओके? नाउ वी कैन चेक एल्काइलेशन. एल्काइलेशन हो गया. एसाइलेशन एसिलेशन क्या? अगेन वी विल रिपीट द सेम थिंग. एनिलीन रिएक्ट विद एसिटाइल क्लोराइड, क्या बनेगा? HCl आउट. NHCO CH3 प्लस HCl, याद है कंपाउंड का नाम? एसिड एनालाइड. हम लोग एसिटिक एनहाइड्राइड से भी कर सकते हैं. सी ऑल आर रिपीटिव थिंग. आई एम रिपीटिंग वंस अगेन बिकॉज यू आर बेटर अंडरस्टैंड एंड रिमेंबर ऑल दिस थिंग. देखिए एसिड एनालाइड, वी नो द मैकेनिज्म एंड फंडामेंटल हाउ वी हैव डन दिस. क्लियर है? एसिलेशन, अगर बेंजीन, अगर एसिटाइल क्लोराइड नहीं होगा, बेंजीन का क्लोराइड होगा, तो इसको एक और नाम क्या दिया गया? बेंजोइलेशन, या आप एसिटाइलेशन भी बोल सकते हैं. सी वी नो दिस ऑल्सो. C6H5COCl, क्या नाम है? बेंजोइल क्लोराइड HCl आउट. इस तरह लिख सकते हैं. NHCO बेंजीन रिंग भी लगा सकते हैं, इस तरह भी लिख सकते हैं. क्या नाम है? बेंजेनालाइड. आई हैव ऑलरेडी टॉट यू, अभी तो पढ़ाए थोड़े देर पहले. ये आप वीडियो अगर पहले किए हैं तो आप याद कर सकते हैं. नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड का ही फंडामेंटल है ये सब. दीज आर सो सिंपल. ओके.
एनी प्रॉब्लम? नहीं नहीं, रिएक्शंस कंप्लीट नहीं हुए, अभी रिएक्शंस में बहुत कुछ है, ठीक है. नेक्स्ट हम फिर आपको बताएंगे, आप बोलेगा वो सर ये तो हम लोग जानते हैं, नॉट गोइंग टू एक्सप्लेन अगेन एंड अगेन, आई हैव डन मेनी टाइम्स, ठीक है. रिएक्शन नंबर 4, कार्बाइलामाइन रिएक्शन. Remember carbylamine reaction? ठीक है, we already know, so I am leaving this thing. ठीक है, हम लोग already जानते हैं, aniline में भी होता है, इसमें होता है, बहुत बार repeat कर चुके हैं. ठीक है, उसके बाद next. Diazotization और डाइजो रिएक्शन, ठीक है. इट इज ऑल्सो नोन एज रिएक्शन विथ नाइट्रस एसिड, दिस ऑल्सो वी हैव डन. याद है HNO2 दीजिए या NNO2 दीजिए, ठीक है. यही एरोमेटिक अमाइन नहीं हो क्या, एलिफैटिक अमाइन होता तो क्या देता, अल्कोहल. वी हैव डन दिस थिंग इन माइन्यूट डिटेल, ये हम लोग का काफी माइन्यूट डिटेल में हो चुका है, कोई प्रॉब्लम नहीं इस फंडामेंटल में. सी एक बार और से देख लेते हैं, NH2 प्लस 2HCl प्लस NaNA2 वी नो 0 to 5 डिग्री सेंटीग्रेड. बहुत से बुक में ये कंबाइन करके क्या लिखा है, HNA2. अगर आप देखोगे तो हम जस्ट अभी प्रीवियस वीडियो में ये काफ़ी डिटेल में बताए हैं. आप बोलोगे सर फिर क्यों बता रहे हैं, एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं, इट्स एन इम्पॉर्टेंट रिएक्शन. कार्बाइलामाइन मैंने क्यों छोड़ा, ये फिफ्थ टाइम मैं बताने जा रहा हूँ. N2Cl प्लस 2H2O प्लस NaCl, क्या नाम है, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड, ठीक है. चलिए NaNO2 आप समझ लिए हैं, HCl NaNO2 के प्रेजेंस में हो रहा है, आप डायरेक्ट इसके थ्रू भी कर सकते हैं. HNO2 HCl HNO2 0 to 5 डिग्री सेंटीग्रेड, सेम फंडामेंटल है, आपको पहले मैंने बहुत डिटेल में है, यू कैन चेक. N2Cl प्लस 2H2O, क्लियर है, पहले इसको कॉपी कीजिए, अभी हम और कंटिन्यू करेंगे. एंड इफ यू डू सेम रिएक्शन, if we do the same reaction instead of HCl, if we take ye kya tha HCl HNO2 we have already done, theek hai, is it okay, aap HCl HNO2 bhi le sakte, HCl NNO2 bhi, but instead of HCl if H2SO4 is given, kyunki H2SO4 se bhi HCl और NaNO2 से क्या बनता है, HNO2, उसी तरह H2SO4 एंड NaNO2 विल गिव HNO2, दिस इज ऑल्सो 0 to 5 डिग्री सेंटीग्रेड, वॉट इट विल फॉर्म, हियर इट वॉज क्लोरिन सो वी आर फॉर्मिंग बेंजीन, सॉरी हियर इट वॉज क्लोरिन सो इट इज फॉर्मिंग द बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड, हियर इट इज H2SO4, सो ये याद रखिएगा, बोर्ड्स पे बहुत कम आता है, दीज आर एक्चुअली basically come in competitive level. N2 plus HSO4 minus plus 2H2O plus NaHSO4. This compound is known as benzene diazonium hydrogen सल्फेट, इज इट ओके, क्लियर है.
आ रहा समझ में डाइजो रिएक्शन के साथ क्या हो रहा है? ये क्या था, रिएक्शन नंबर 5। आप अच्छे से स्टॉप करके कॉपी कर सकते हैं। ओके, अब हम लोग नेक्स्ट रिएक्शन में चलते हैं। रिएक्शन नंबर 6 with Grignard reagent, again the all same thing is repeated. कर लेते हैं, क्या है with Grignard reagent, क्या है Grignard reagent के साथ? NH2+RMgX ले लेते हैं एक general fundamental के लिए। कितना active hydrogen है? 2, याद है alkane में किया था, we'll take 2। क्या बनेगा? 2RH प्लस NMg2X2, नो नीड टू वरी। व्हाट एक्चुअली वी आर फॉर्मिंग? वी आर फॉर्मिंग एल्केन, वी हैव डन न्यूमरस टाइम। क्लियर? नाउ नंबर 7, ऑक्सीडेशन। ये डायरेक्ट याद रखिएगा, विथ सोडियम डाइक्रोमेट Na2Cr2O7 एंड कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 it is oxidized to yield clad crystalline para benzo quinone। ठीक है, कैसे हो रहा है जानने की जरूरत नहीं, बस याद रखिएगा Na2Cr2O7 प्लस H2SO4 ऑन ऑक्सीडेशन इट गेव पैरा बेंजो क्विनोन, इट लुक लाइक दिस। पैरा बेंजो क्विनोन, ओ सॉरी यहाँ पर एन देना बोल गया, ठीक है यहां पर इज इट ओके? स्टॉप करके पहले कॉपी कर लीजिए अच्छे से। नेक्स्ट रिएक्शन, रिएक्शन 8, ठीक है। देखिए ये सब बेसिकली कॉम्पिटिटिव के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्या है ये? दिस इज नोन एज रिएक्शन विथ ट्राइफ्लोरो पर एसिटिक एसिड, ट्राइफ्लोरो पर एसिटिक एसिड, ठीक है। ये क्या करते हैं? When aniline is treated with CF3COOOH 3 times, इसीलिए नाम है ट्राइफ्लोरो पर एसिटिक एसिड, दिस इज नॉट 2 times ऑक्सीजन, 3 times ऑक्सीजन। सो एनिलीन इज कन्वर्टेड इन टू नाइट्रोबेंजीन, एनिलीन इज कन्वर्टेड इन टू नाइट्रोबेंजीन, नो नीड टू अंडरस्टैंड द बैलेंस्ड वन, ठीक है। आपको सिर्फ दिमाग में रखना है क्या है, एनिलीन इज कन्वर्टेड इन टू नाइट्रोबेंजीन। वी ऑलरेडी नो हाउ टू कन्वर्ट नाइट्रोबेंजीन टू एनिलीन, SN प्लस HCl, याद है। इसी चीज को अगर हम इस तरह रिवर्स करते हैं, रिडक्शन याद है SN प्लस HCl, बट इधर से इधर क्या देना होगा, ट्राइफ्लोरो पर एसिटिक एसिड। इसका 2 types का रिएक्शन है, एक आप इस तरह फॉलो कर सकते हो, ठीक है, या एक ट्राइफ्लोरो पर एसिटिक एसिड किस तरह यूज होता है, आपको दोनों याद रखना होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन बेसिकली
ऑप्शन में बहुत भर दिया जाता है. ये क्या है? ट्राईफ्लोरोएसिटिक एसिड विद H2O2. टेम्परेचर आप मेंशन कीजिए मत कीजिए, कोई फर्क नहीं है. तो ये ट्राईफ्लोरोएसिटिक एसिड इन H2O2 मिलके क्या बन जाता है? ट्राईफ्लोरो पर एसिटिक एसिड. NO2 क्लियर है? क्या यूज हो रहा है? हाँ, इस कंपाउंड का क्या नाम है याद रखते हैं हम लोग, एक बार लिख लेते हैं फिर से नॉलेज के लिए. CF3 ट्रिपल ऑक्सीजन ट्राईफ्लोरो पर एसिटिक एसिड एंड CF3 COH ट्राईफ्लोरो एसिटिक एसिड. इज इट ओके? क्लियर है? आ रहा समझ में? दीज आर द इंपॉर्टेंट रिएक्शंस. इसके आगे जो हम बताने जा रहे हैं, ठीक है, ये सब देखिए. जैसे ये ऑक्सीडेशन, दिस इज बेसिकली इनकॉम्पिटेटिव. 8 नंबर इनकॉम्पिटेटिव. मैं एक्स्ट्रा इसलिए बता रहे हैं कि बहुत लोग कॉम्पिटेटिव का भी फॉलो कर ले. नाउ नेक्स्ट रिएक्शन नंबर 9. These are not in any board syllabus, reaction number 9. ठीक है, this is basically reaction with carous acid. What is carous acid? HSO5 is known as carous acid. What is HSO5? It is known as परमोनोसल्फ्यूरिक एसिड. इट इज नोन एज परमोनोसल्फ्यूरिक एसिड. कैरोस एसिड ऑक्सीडाइजेज NH2 ग्रुप इनटू Na नाइट्रोसो ग्रुप. HSO5. Okay. This is known as nitroso benzene. This is known as nitroso benzene. Is it okay? Clear? आ रहा समझ में? आइए नेक्स्ट नंबर 10. कैटालिटिक हाइड्रोजनेशन. क्या है कैटालिटिक हाइड्रोजनेशन? वी नो एनिलीन, यही है ना, हम लोग जानते हैं. निकेल 300 डिग्री सेंटीग्रेड में किसी भी बेंजीन रिंग का ये पाई बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा. कितना पाई बॉन्ड है? 3. सो विल राइट 3H2. पाई बॉन्ड ब्रेक होके क्या अटैच हो जाएगा? हाइड्रोजन. सो दिस इज व्हाट? साइक्लो. बहुत पड़े हैं ये सब. हेक्सानामाइन. इज इट ओके? क्लियर एकदम? आ रहा समझ में? दीज आर द थिंग. अब हम लोग आते हैं लास्ट पार्ट में इस रिएक्शन का, जिसको हम लोग डिस्टिंग्विश बोलते हैं. क्या बोलते हैं? डिस्टिंग्विश. एक्चुअली में डिस्टिंग्विश भी क्या है? डिस्टिंग्विश इज ऑल्सो अ टाइप ऑफ रिएक्शन. वॉट इज डिस्टिंग्विश? डिस्टिंग्विश में भी क्या होगा? आपका रिएक्शन शो करेगा, है ना. इसको भी रिएक्शन नंबर क्या दे देते हैं? 11 दे देते हैं. दिस इज एक्चुअली डिस्टिंग्विश. हम लोग सबसे पहले कौन से डिस्टिंग्विश में आ रहे हैं? विच डिस्टिंग्विश वी आर कमिंग फर्स्ट? First, we are coming to the distinguish, ठीक है, with bromine water. With bromine
water. In many books it is written as aqueous bromine. Clear? बहुत से book में क्या लिखा है? Aqueous bromine. हम लोग क्या करने जा रहे हैं? देखिए. On shaking, aniline with bromine water a white, बहुत से book में white लिखा है, बहुत से book में yellow लिखा है. अगर आप मुझसे पूछोगे तो basically बोलेंगे white follow करना है, ठीक है? A white precipitate of 2,4,6 tribromoaniline is produced. This is the identification. देखिए, yellow या white कुछ भी बोलिए, ये बन रहा है. तो ये क्या? एक identification reaction है. Reaction लिख लेते हैं. NS2 is it okay? This is what? 2,4,6 tribromo aniline, which is white PPT. Clear एकदम? आ रहा समझ में? This is the identification. आप stop करके copy कर सकते हैं. और भी identification है. ठीक है. Number 12. फिर से God. Carbylamine reaction. Aniline distinguish. NS2 याद है ना? Chloroform NC sorry NC KCl H2O phenyl isocyanide. क्या है? Bad smell और obnoxious smell, एक ही बात है. This is the identification. Clear एकदम? आ रहा समझ में identification का fundamental? एक और आपका identification आप use कर सकते हैं, that is known as azo dye test. ठीक है, देख लेते हैं. These all come under the distinguish portion. Azo dye test. ठीक है. Azo dye test में क्या होता है सबसे पहले? Aniline is converted into. ठीक है, बैलेंस आपको मालूम है, ऑलरेडी पढ़ चुके हैं. बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड. इज इट ओके? अब क्या होता है? दिस इज स्टेप वन. स्टेप टू, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड नॉट ट्रीटेड विद बीटा नैप्थॉल और टू नैप्थॉल. इट इज नोन एज बीटा नैप्थॉल और टू नैप्थॉल. इज इट ओके? Plus OH. क्या नाम है इस कंपाउंड का? 2 नैप्थॉल. क्यों है? आपको ब्रेन नहीं लगाना, बस याद रखना. और बीटा नैप्थॉल. ठीक है, क्लियर है? ये क्या होता है? इस जगह पे एक H है.
इस जगह पे, सभी जगह पे एच है, ठीक है। ये यहाँ से क्या करता है, एस सी एल आउट कर देता है, क्या आउट कर देता है, एस सी एल। क्या कंपाउंड बनेगा ये, एन टू, इसको ऐसे कर लीजिए, एक ही बात है, बेंजीन है, थोड़ा गंदा बन गया, ठीक है। देखिए इसको आप ऐसे करके घुमा दे रहे हैं, एक ही बात है, इज इट ओके। फिनाइल एजो टू नैप्थॉल, इट इज ऑल्सो नोन एज रेड एजोडाइन, बिकॉज ये रेड कलर का होता है, ये सब डाई यूज होता है, ठीक है। आप देखिएगा तो इट डज नॉट गिव डायरेक्टली विद एनिलीन, पहले एनिलीन को किसमें कन्वर्ट करना होगा, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड में। इसका मतलब अगर आपसे कोई भी पूछते हैं कि हाउ कैन यू डिस्टिंग्विश बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड, सो बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड कैन बी यूज्ड विद बीटा नैप्थॉल, व्हेन बीटा नैप्थॉल गिव रेड एजोडाइटेस। समझ में आ रहा है? आप मुझसे पूछेंगे एनिलीन के लिए बेस्ट रिएक्शन क्या है, हम बोलेंगे कार्बलामाइन, ब्रोमीन, सब अच्छा रिएक्शन है। ऐसे देखिए तो एनिलीन क्या है, प्राइमरी अमाइन, सो प्राइमरी अमाइन में एनिलीन क्या करेगा, हिंसबर्ग टेस्ट भी आपका दे सकता है। Is it okay? Primary amine में क्या है? Aniline will can also give Hinsberg test. Is it okay? Because aniline is a primary amine. Clear है? So aniline में क्या होगा? Hinsberg test में क्या होगा आपका? सबसे पहले चलिए सुन लीजिए, बंद मत कीजिए, सुन लीजिए। Hinsberg test में क्या होगा? Aniline क्या होगा? React करेगा benzene sulfonyl chloride के साथ, ठीक है? और उसके बाद फिर वो alkali के साथ soluble भी होगा। You can do that thing. क्लियर है? हम ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर चुके हैं हिंसबर्ग, आप हम यहां लिख देते हैं, आप फिर से प्रैक्टिस कर सकते हैं अमाइंस में जाके। हिंसबर्ग टेस्ट, ठीक है, इज इट ओके, थैंक यू।